हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो आज हम अपने दुम्बों के साथ खेलेंगे और आपको अपने दुम्बों से इंट्रोड्यूस करवाएंगे। बहुत सारे मेरे पास अभी दुम्बे हैं जो कि अभी इस टाइम आउटिंग पे मैंने दरवाज़ा खोला है और ये घूमने के लिए निकले हैं और सैर कर रहे हैं और इसमें से खाते पीते रहेंगे और सैर करते रहेंगे, जंगल में घूमते रहेंगे। और बकरे भी हैं। ये तो मार रहा है, ओए मार रहा है बच्चे को। मारना नहीं है बेटा, खेलना है, सिर्फ आराम से खेलो, मारो नहीं एक दूसरे को। ब्लैक एंड वाइट, ब्लैक और भी बहुत किस्म के बच्चे हैं ये बकरे के। और ये जो है हम बड़ा कर रहे हैं इसको और इनको पाल रहे हैं। तो ये नई नई किस्म के चक्की वाले दुम्बे भी हैं, विदाउट चक्की वाले दुम्बे भी हैं। इनके ऊपर हमने कलर लगाया हुआ है ताकि मिक्स ना हो। और क्योंकि इस जंगल में हमने और भी बहुत लोगों के जो है वो दुम्बे हैं, तो इस वजह से निशानियाँ लगा के रखते हैं, किसी पे कलर कर देते हैं। इनकी दुम देखें आप, ये हमारा एक छोटा सा रैबिट है जो कि हमने घर में पाला हुआ है। और इसको तो हमने छोटा सा शॉर्ट दिखाया है, लेकिन ये है कि नेक्स्ट टाइम हम आपको इससे भी मिलवाएंगे। तो अभी हम अपने जो है मेंढे दिखा रहे हैं आपको। और ये मेंढे चक्की वाले भी हैं, बगैर चक्की वाले भी हैं। ये एक ऑस्ट्रेलियन काऊ भी है हमारे पास। ये देखो भाई, बुला रही है अपनी माँ को। इसके कान पे हमने जो है एक टैग लगाया हुआ है। ये टैग जो है इसकी निशानदेही करता है कि इसकी जो हमने वैक्सीनेशन करी है वो कब की, ये सारी चीज़ें ये इस टैग से पकड़े जाते हैं। और ये चक्की वाले दुम्बे के बच्चे और बड़े जो है इस टाइम पर इन्होंने तंग करके रखा हुआ है कि हाथों में नहीं आते। बच्चे जो है ना, ये बच्चे बड़े शैतानी करते हैं, ये हाथों में नहीं आते। ये देखो ज़रा, ओ भाई गंदगी है, यहाँ से हट जाओ। ये देखो गंदगी पे चढ़ रहे हैं, गंदगी पे मुंह मार रहे हैं, लेकिन क्या करें, ये रहते ही इसी जगह पर हैं, इसी में ही खुश रहते हैं। आप इनको पक्की जगह रख देंगे तो ये बीमार पड़ जाएंगे, तो इसलिए इनको हम यहाँ रखते हैं। ये जो है मुर्गी और ये बच्चे इसके। तो ये भी एक छोटा सा शॉट लिया। ऐसे इसके देख रहे हैं आगे, बच्चे के आगे देखें एक बॉल टाइप की निकल रही है इसके सीने पे। तो ये खाना यहाँ जमा करके रखते हैं, बाजरा। वो कहाँ भाग रहे हैं? लड़ना नहीं है, लड़ना नहीं है, लड़ना नहीं है बेटा, लड़ना नहीं है। ये बड़े ख़तरनाक दुम्बे हैं। अगर आप इनकी तरफ पीठ करके खड़े होंगे तो इतनी ज़ोर से टक्कर मारते हैं कि आपकी कमर बैंड कर देंगे। ये भूखा है ये बेचारा। ले भाई तू ये खा ले। नहीं खाना? चलो चलो जाओ, बाद में तुम्हें दिखाएंगे हम। बहुत शरारती कर रहे हो। चलो, बच्चे को भूख लगी है, मदर फीड पर ही है अभी। तो मैंने बताना क्या रहा था, मैं आपको यही बता रहा था कि ये इनकी तरफ पीठ करके नहीं खड़े होते, क्योंकि ये ख़तरनाक किस्म के दुम्बे हैं। इनकी टक्कर इतनी ख़तरनाक होती है कि ये आपकी कमर को बैंड कर देते हैं। तो ये जो हैं पालने वाले पालतू और कुर्बानी के लिए तैयार हो चुके हैं, और बच्चे जो हैं वो अगले साल कुर्बानी के लिए तैयार होंगे। तो अभी जो है इनको हम सैर व तफरी के लिए छोड़ा हुआ है ताकि ये अपना भोजन कर सकें, पेट पूजा कर सकें, कुछ खा सकें। और आउटिंग भी कर रहे हैं ताकि खाना हज़म हो जाए इनका। तो बड़ी मेहनत लगती है इनको पालने में इस तरह से। और अब हम आते हैं अपनी बत्तख और बिल्ली की तरफ। ये दोनों हमारे बड़े पालतू जानवर हैं और इतने पक्के दोस्त हैं कि जब हम इनको निकालते हैं पिंजरे से, अच्छा रहते भी पिंजरे में साथ हैं और घूमते भी साथ हैं ये। तो इनकी दोस्ती बहुत पक्की है। जहाँ जहाँ बिल्ली जाएगी वहाँ वहाँ बत्तख उसके पीछे पीछे जाती रहेगी, जाती रहेगी। क्योंकि ये जब छोटे थे इनको तब से ही हमने एक साथ रखा हुआ है। और इसके बच्चे भी जो हैं बिल्ली बड़े शौक़ से अपने पास बिठाती है, पालती है। मैंने अपने पिछले वीडियो में भी आपको दिखाया है। ये गंदगी नहीं करना यहाँ पे। ये देखो, ये एक कोना ढूंढती है ये। और ये बड़ी अच्छी बिल्ली है मेरी कि ये गंदगी भी करती है तो घर में नहीं करती, बाहर जाके करती है। और मतलब ये थोड़ा शरारतीपन करेगी और बता देगी आपको कि मुझे कुछ हो रहा है, मुझे कुछ आ रहा है, तो इसको हम बाहर निकाल देते हैं और ये कोने में जाके कर आ जाती है। तो ये भी अपनी पेट पूजा कर रही है बत्तख, लेकिन रहती साथ है। देखिए कितना खूबसूरत बिल्ला है मेरा ये। तो माशाल्लाह ये दोनों साथ रहते हैं और पक्के दोस्त हैं और इन्जॉय भी साथ करते हैं, घूमते हैं फिरते हैं, सैर व तफरी के लिए निकल जाते हैं। और बिल्ला जो है मेरा बत्तख को इधर उधर कहीं पे भी घूमने नहीं देता। तो आप लोग मेरे चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स में बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। और ऐसी वीडियो से जुड़े रहने के लिए चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करें। किस्म के परिंदे और जानवर, बर्ड्स सब दिखाता रहूँगा। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।